शुतुरमुर्ग दुनिया के सबसे बड़े पक्षी होते हैं जो उड़ नहीं सकते। इनकी हाइट 9 फीट तक हो जाती है। शुतुरमुर्ग के पैर में केवल 2 ही उंगली होती है, फिर भी इनके पैर इतने मजबूत होते हैं कि ये किसी भी जानवर या इंसान को एक ही लात से मार सकते हैं। नर शुतुरमुर्ग काले रंग का होता है और मादा शुतुरमुर्ग भूरे या सफेद रंग की होती है। शुतुरमुर्ग का अंडा इतना मजबूत होता है कि आप इसे हाथ से नहीं तोड़ सकते। इसको तोड़ने के लिए आपको हथौड़े की जरूरत पड़ेगी। शुतुरमुर्ग की सबसे खास बात यह है कि इसके 3 पेट और 3 आंखें होती है। ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।